संघर्ष वो इम्तिहान है जो इंसान को या तो तोड़ता है या बना देता है। जो रातों की नींदें छोड़कर ठोकरें खाकर भी चलते रहते हैं, वही लोग एक दिन मंजिल की कहानी बनते हैं। सफलता कभी आसान नहीं होती, लेकिन जो मुश्किलों में मुस्कुराना सीख जाते हैं, उन्हें दुनिया सलाम करती है। याद रखो, जो आज तुम्हारा संघर्ष है, वही कल तुम्हारी पहचान बनेगा। इसलिए रुकना मत, थकना मत, बस चलते रहो।